हेलो फ्रेंड्स, मैं विशाल और अपनी इस वीडियो में बात करेंगे हम आज ब्रीथिंग प्रॉब्लम के बारे में। हाँ, जिन व्यक्तियों को सांस लेने में थोड़ा दिक्कत सी जाती है, थोड़ी परेशानी सी होती है, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए निश्चित बनाया गया है। मेरे कुछ पहचानने वाले हैं जिन्होंने मेरे से पूछा है कि उनके एडिक्शन छोड़ने के बाद उनको बहुत ही ज्यादा ब्रीथिंग की प्रॉब्लम है, बहुत ही ज्यादा परेशानी होती है और वो कभी कभी इतने ज्यादा घबरा जाते हैं कि पता नहीं उनके साथ क्या हो चुका है। तो ये वीडियो मैं स्पेशली उन्हीं के लिए बनाया है, इस वीडियो को मैंने। और सबसे पहले एक काम की बात यह है कि अगर किसी भी व्यक्ति को कोई भी मेडिकल परेशानी है, मेडिकल की वजह से ब्रीथिंग की परेशानी है, तो कृपया करके सबसे पहले आप अपने किसी अच्छे से डॉक्टर को दिखाइए। उसके बाद जो मैं तरीके बताने वाला हूं आप उनको आजमाएं और अपनी परेशानी से निजात पाएं। ये जो मैं आपको 11 तरीके बताने वाला हूं, ये तरीके बहुत ही कारगर साबित होते हैं ब्रीथिंग की प्रॉब्लम से लड़ने में और 100% इससे 100% लाभ मिलता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात, मैं आपको सीक्वेंस वाइज एक्सरसाइज बताते जाऊंगा, तरीके बताते जाऊंगा, आप उनको नोट करते जाइएगा। नंबर 1 पे है अपना जो है डीप ब्रीथिंग। इस डीप ब्रीथिंग में क्या करना है आपको, या आप जमीन पे भी लेट सकते हैं, बिस्तर पे भी लेट सकते हैं अपने, ठीक है। आप बिस्तर की ले लीजिए। चलो बिस्तर में आप क्या करिए, जब लेटेंगे तो आप अपने घुटनों के नीचे पिलो लगा लेंगे, ठीक है। ज्यादा ऊंची पिलो मत लगाइएगा, इतना लगाइएगा वो प्रॉपर से बैंड हो सके, ठीक है। इसके बाद आप अपने दोनों हाथ अपने एब्डोमेन में रख लीजिएगा। फिर इस नाक से बहुत ही गहरी सांस लेनी है, जिससे आपको समझ में आएगा कि आपका एब्डोमिनल ऊपर की तरफ आ रहा है। जब एब्डोमिनल ऊपर की तरफ है, उसके साथ साथ अपने लंग्स को भी फिल करना है इस तरह से, मतलब सांस पूरी भर जाए, ठीक है। जब सांस पूरी भर जाए तो उसको 3 सेकंड तक होल्ड करना है और उसके बाद फिर मुंह से धीरे धीरे करके उसको ब्रीथ आउट कर देनी। तो ये थी हमारा पहला, ठीक है। इसके बाद का जो हमारा नेक्स्ट है उसको हम पर्स्ड लिप ब्रीथिंग कहते हैं। मतलब उसमें आपके होंठ को जैसे अपन सीटी बजाते हैं ना, सीटी बजाने के जैसा कर लेते हैं और अपनी सांस को बाहर निकालते हैं। इसमें मैं आपको पूरा तरीका बताता हूं। आप एक चेयर लीजिए, उसमें बढ़िया से आराम से बैठ जाइए, दोनों शोल्डर रिलैक्स रहेंगे, गर्दन सामने की तरफ रहेगी या रिलैक्स रहेगी, है ना। और आप अपनी नाक से बहुत गहरी सांस लीजिए, बिल्कुल धीरे धीरे, और जब 3 सेकंड तक होल्ड करके रखिए और उसके बाद क्या करिए, इस तरह से बाहर निकाल देना है। ये 2 नंबर के एक्सरसाइज। अब हमारा जो 3rd नंबर आता है उसमें अपन को क्या करना है, सिटिंग फॉरवर्ड। अब इसमें यह है कि जो व्यक्ति बाहर जाते हैं, बहुत सारे काम रहते हैं, अब मान लीजिए उनको बाहर ऐसा लगने लगा कि उनको सांस लेने में दिक्कत हो रही है कि अब क्या करें, अब तो यहाँ पे लेटने की जगह नहीं है। तो इनके लिए सबसे अच्छी चीज मैं बता रहा हूं, अगर आपको बैठने की जगह मिल जाए, ठीक है, तो आप वहां पर बैठ जाइए। चेयर मिल जाए तो चेयर मिल जाए, सीढ़ियां मिल जाए तो सीढ़ियां मिल जाए, कोई इशू नहीं है, सब में काम करेगा। वहां पर बैठ गए बढ़िया, और बैठ कर अपनी दोनों कोहनियों को अपने घुटने के ऊपर रख लिए, ठीक है, और ऐसे करके बैठ गए। और यहां पर भी बिल्कुल रिलैक्स्ड ब्रीथिंग करनी है आपको। नाक से गहरी सांस लेना है और मुंह से बिल्कुल धीरे धीरे करके छोड़ना है। अब इसी की अगली एक्सरसाइज ये है कि अगर आपको बैठने के साथ साथ अगर आपको टेबल मिल जाए तो आप जैसे अभी आपने अपने दोनों कोहनियों को घुटने पे रखा था, उसी प्रकार उस कोहनी को आपको टेबल के ऊपर रखकर ऐसे करके बैठ जाना है, लेट कर लेना है, और ब्रीथिंग का पैटर्न वैसे ही नॉर्मल रहेगा, ठीक है। अब तो बैठने की हुई है। अगर आपको बैठने की जगह नहीं मिल रही है तो दीवार तो हर जगह ही होती है ना। तो अपन ने क्या किया, पीछे दीवार में अपना बैक सपोर्ट करके इस तरह करके और बढ़िया से टिक गए, ठीक है। और यहां पे ब्रीथिंग का पैटर्न सेम पहले जैसा ही रहेगा। इसके बाद जो नेक्स्ट है जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है, उसमें क्या करना है आपको, अगर आप सामने टेबल मिल जाए या रॉड मिल जाए, कुछ भी मिल जाए, मतलब एंगल मिल जाए, सपोर्टेड एंगल मिल जाए, टेबल मिल जाए, तो उसमें ऐसा बढ़िया ऐसे करके इसको पकड़ के और वैसे रिलैक्स करके अपन को खड़े रहना थोड़ी देर, ठीक है। अब बात आती है अपनी, इसके बाद अपन को
जो नेक्स्ट हमारा जो तरीका मैं बताने वाला हूं उसमें आपको, अगर आप जब घर पर हैं आप, तो उसमें आपको स्टीम लेनी है। अब स्टीम कैसे लेनी है मैं आपको बताता हूं। स्टीम लेने के मतलब आप पानी गर्म करेंगे और जब वो अच्छा खौलने लगे तो उसमें 3 से 4 पत्तियां पुदीने की डाल देनी है और उसके बाद आपको कम से कम 5 मिनट भाप लेनी है। यह बहुत ही कारगर साबित है शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ में, मतलब जिनको सांस लेने की परेशानी होती है उनके साथ ये बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। और जो अब अपनी नेक्स्ट है अगर जब आप चाहे घर में रहें, चाहे बाहर रहें, चाहे कहीं पर भी हो, ये जो मैं बताने वाला हूं एक्सरसाइज या तरीका जिसको कहते हैं, अगर आप इसको करेंगे तो आपको इंस्टेंट आराम मिलेगा। इसको बोलते हैं यूज मतलब हैंड फैन। अब देखिए फैन तो बाहर ले जाके जाना जमता नहीं है, तो अपन ने क्या किया, अगर कहीं आसपास में पेपर रखा हो तो पेपर से कर लिए, कॉपी रखी है तो कॉपी। इसमें क्या करना है, आपको नाक के पास इस तरह से हवा करनी है, ठीक है। चाहे वो पेपर से हो, चाहे आपने रुमाल का ही यूज कर लीजिए, कॉपी का, पेपर, किसी भी चीज का यूज करिए, बस आपको ब्रीथ नाक के पास इस तरह से हवा करनी है, ठीक है। जब आप इस तरह से करेंगे तो आपको बहुत ही ज्यादा राहत मिलेगी। अब इसके बाद जो आता है अपन को ड्रिंकिंग ब्लैक कॉफी। हर किसी को मैं यह राय नहीं देता, क्योंकि मैं थोड़ा सा इसको राय देने में हिचकिचाता हूं, क्योंकि अधिकतर लोग क्या करते हैं ना, कॉफी को ही एडिक्शन बना लेते हैं। तो कृपया करके आप लोग ऐसा मत करिएगा। केवल 2 ही टाइम आपको कॉफी पीनी है, ब्लैक कॉफी वो भी इतने से कप में, ठीक है। इतना कप बहुत ही ज्यादा सफिशिएंट रहेगा आप लोगों के लिए 2 टाइम। और शक्कर ना डालें तो ज्यादा अच्छा है, और जिसको मानो लगता है कि थोड़ी बहुत शक्कर होनी चाहिए तो 1-2 दाने डाल सकता है, और इससे कोई परेशानी नहीं है। कृपया करके आप लेकिन इसको एडिक्शन मत करिए, नहीं तो कई लोग कॉफी पे कॉफी पिए जाते हैं और कोई मतलब नहीं निकलता और कॉफी के एडिक्टिव हो जाते हैं। इसके बाद जो मेरा नेक्स्ट पे है, मतलब जिसमें मैं नेक्स्ट तरीका बताने वाला हूं, उसमें यह है कि अदरक का पानी पीना, ड्रिंक जिंजर वाटर। इतने बड़े कप में पानी भरिए, उस कप का पानी बर्तन में पलटाकर उसको गर्म करने के लिए रखिए, और उसमें क्या करें, इतना अदरक करीब किस कर उसमें डाल दें, ठीक है। जब किसका डालने, जब वो खोलने लगे और उसका कलर पीला सा दिख जाएगा आपको अलग ही, और उसको छान कर बढ़िया शिप करके पीजिए। इसको भी दिन में 2 टाइम पीजिए, देखिएगा आपको बहुत ही राहत मिलेगी। या इसके साथ आप फ्रेश अदरक के टुकड़े करके उसको बढ़िया से खा सकते हैं, चबा सकते हैं, चूस सकते हैं, कुछ भी XYZ। अब इसके बाद जो नेक्स्ट है हमारा है, उसमें यह है कि एक बाजार में आयुर्वेदिक की कहीं भी आपको शॉप मिल जाएगी, उनके पास अणु तेल मिलेगा। ध्यान से सुनिए, अणु तेल। इस अणु तेल को आपको दिन में 2 बार डालना है। ये स्पेशली जब आप रात में सोएंगे, सोने से पहले डालना है, दोनों नॉस्ट्रल में 1-1 बूंद, और सुबह जब आप नहाने से पहले 1 घंटा पहले, तब आप क्या करेंगे, आप दोनों नॉस्ट्रल में 1-1 बूंद डाल देनी है। देखिए फिर आपको कितनी जल्दी इसमें आराम मिलता है, ठीक है। अब मैं एक बात और आप लोग से शेयर करना चाहता हूं, इसमें यह है कि अगर आप जितनी प्रिकॉशन रखेंगे, है ना, जितना अपना ख्याल रखेंगे, उतनी ज्यादा आपको जो तरीके करेंगे मैंने आपको बताए हैं, उतनी ज्यादा आपको इसमें राहत मिलेगी, आराम मिलेगा। तो चलिए मैं उन चीजों के बारे में बता दूं जिनको करने से आपको बहुत ही ज्यादा फायदा मिलने वाला है। तो सबसे पहली बात, अगर आप बहुत ही ज्यादा हेल्दी हैं तो अपने वेट को आप रिड्यूस करिए, ठीक है। अब और दूसरा, अगर आप स्मोक करते हैं तो डेफिनेटली आप जल्द से जल्द, जितनी जल्दी हो सके, आप स्मोकिंग करना छोड़ दीजिए। या किसी ऐसी जगह पर जाते हैं जहां पे बहुत ही धुआंधार होता है, बहुत ही सिगरेट गांजे पिए जाते हैं हुक्के बार में जैसे, तो आप वहां जाना अवॉइड करिए, ठीक है। इसके बाद जो है अपनी डाइट का विशेष ध्यान रखिए। जंकी फूड खाना टोटली बंद कर दीजिए। जितना हो सके आप अच्छी फ्रेश वेजिटेबल, अच्छा मतलब संचित आहार खाइए, ठीक है। और आप हाई पोल्यूटेड जगह को बिल्कुल अवॉइड करिए। अगर वहां जाना भी होता है तो कुछ मेडिकल जो मास्क रहते हैं उनको आप यूज करिए, वो आपके मतलब पोल्यूशन के बिल्कुल अलग कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आप अपना मतलब एक्सरसाइज पे ध्यान दीजिए, वॉकिंग पे ध्यान दीजिए, और सुबह सुबह की धूप लीजिए। ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद रहेंगे। इसके बाद कम से कम आपको 3 से 4 लीटर पानी पर डे पीना है।
गर्मियों में तो 3 से 4 लीटर पानी पी सकते हैं, लेकिन जब ठंड का समय आए तो 2.5 से 3 लीटर भी चल सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है दोस्तों, मुझे लगता है कि आज इस वीडियो में मैंने आपको काफी कुछ काम की चीजें बताई। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। धन्यवाद।